सेफ्टी से आए हैं। इसका पैकिंग कितना अच्छा है, देखिए देखिए दोस्तों, देखिए देखिए दोस्तों। अभी मैं इसे अंदर बाहर करता हूँ। देखिए ये बॉक्स के अंदर और क्या क्या है, देखिए दोस्तों। ये सेफ्टी के लिए एक सोल दिया है और एक बिल है, देखिए दोस्तों, एक बिल अमेज़न की तरफ से है, एक बिल है। देखिए दोस्तों, ये ब्लूटूथ की स्पीकर है, बहुत से अच्छा है। देखिए क्लास की साउंड है। इसकी साइड में एक और बड़ा स्पीकर दिया गया है। तो देखिए ये कितना अच्छा दिखता है, देखिए दोस्तों। कितना अच्छा है दोस्तों। इनका पीछे और क्या क्या दिखाई, देखिए ये बास के होल है। ये ऑन ऑफ के बटन दिया गया है। एक एक्स्ट्रा कनेक्ट तार के लिए एक्स्ट्रा दिया गया है और ये एक्स्ट्रा कनेक्ट 2 सॉकेट है जो कि आउटपुट स्पीकर आप लगा सकते हैं, ठीक है। तो चलिए दोस्तों, इसे हम कनेक्ट करके ब्लूटूथ से आपसे दिखा देता हूँ, ठीक है दोस्तों। The Bluetooth device is ready to pair. Bluetooth device is connected successfully. तो निहाती एक लाइक जरूर करें, सब्सक्राइब करें एंड जरूर